सवाल है, ऐसी क्या चीज है जो जितनी खाली होगी उतनी ज्यादा आवाज करती है? नहीं पता। बर्तन। आपको मैंने पहले इसलिए बोला था कि आप मुझे थोड़ा बता दीजिएगा। राजा तो मैं हूँ लेकिन मुझे उनका नहीं पता वो कौन है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मौसम बहुत ही खुशगवार है, तो इस खुशगवार मौसम का जो है मैं मज़ा आपके साथ दोबारा करूंगी। अपने बचपन की यादों को जो है वो दोबारा से उभार के दोबारा से आपके सामने लाऊंगी। तो आज मैं एक पहेली लेके आई हूँ आपके लिए, जो कि हमने बचपन में काफ़ी सुनी होगी। तो वो पहेली ये है कि हरी थी मन बड़ी थी, राजा जी के बाग में दो शाला और एक हरी थी। ये बचपन में काफ़ी लोगों ने सुनी होगी। तो देखते हैं कितने लोगों को ये पहेली याद है और कितने लोग जो हैं इसका हमें दुरुस्त आंसर दे सकते हैं। तो आए इसी पे सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं एपेक्स न्यूज़ के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान बुशरा शफीक और आप देख रहे हैं दिमाग की घंटी। दिमाग की घंटी, हाँ दिमाग की घंटी। सर आपका नाम? जी मेरा नाम नदीम। क्या नदीम? नदीम क्या करते हैं आप? जी मैं ड्राइवर हूँ। ड्राइवर हैं। ठीक है, आप मुझे बताएं, मेरा सवाल है आपसे। हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में दो शाला और खड़ी थी। बहुत इजी है। राजा तो मैं हूँ लेकिन मुझे उनका नहीं पता वो कौन है। राजा तो आप हैं। उनका नहीं मुझे पता वो कौन है। नहीं सोचे, बहुत ही इजी चीज़ है। नहीं ये सवाल का मेरे पास जवाब नहीं। मैं सॉन्ग सुना सकता हूँ आप। चलिए आप सॉन्ग सुना। जी जी। नैना नैना दे कोल कोल रहना, पल दा फिराक नहीं सहना है, नैना तो दूर ना करी है, नैना नैना दे कोल कोल रहना, पल दा फिराक नहीं हो सहना, नैना तो दूर ना करी। ओके, इसके अलावा और कुछ करते हैं आप? बस ये और शेर शायरी कभी अपने खुद गाना जो है वो लिखने का सोचा? नहीं, बिल्कुल नहीं सोचा नहीं। कभी कहीं पे जाकर ऑडिशन दे के आए हैं? हाँ जी, मैं ताबिश हाशमी के शो में गया था। रात फतेह अली खान साहब वहाँ पर आए थे और मैं पास हो गया था, लेकिन उसके बाद कोई रिस्पांस नहीं मिला मुझे। जी अल्लाह करे आप उन तक ये मैसेज पहुंच जाए और अब वो आपको रिस्पांस कर दे इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। मीडिया में बहुत पावर है ना? ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही। थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम मैम, क्या करती हैं आप? मैं घर में रहती हूँ, बच्चे को संभालती हूँ वगैरह। हाउस वाइफ हैं? हाँ हाउस वाइफ हूँ। मैम मैं आपसे एक कॉमन सेंस से सवाल करूंगी, आपने मुझे उसका जवाब देना, ठीक है? तो मेरा सवाल है, ऐसी क्या चीज़ है जो जितनी खाली होगी उतनी ज़्यादा आवाज़ करती है? पता नहीं अभी। सोच लें। बर्तन। कैसे आंसर दिया आप? जैसे आता है। आता है कैसे? लॉजिक भी होती है ना। सोच समझ के दिया। नहीं भेजे में भेजा है हमारे, है ना? चलिए मैं आपसे दूसरा सवाल करती हूँ। मेरा सवाल है, ये बहुत पुरानी जो है ना हमारी पहेली है एक, ठीक है? तो ये तो काफ़ी सुनी होगी आपने। तो मेरी पहेली है, हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में दो शाला और खड़ी थी। बूटा। यार आप सारे आंसर सही दे ही जा रहे हो। कहाँ से इतना जहानत आती? क्या खाती पीती हैं आप? कुछ भी नहीं खाती, खाना घर का खाते हैं। हाँ, खाने से देख लग रहा है कि आप नहीं खाती हैं, लेकिन जहानत देख के लग रहा है आप खाती होंगी, कुछ अच्छा खाती होंगी। अल्लाह का शुक्र है, सब कुछ खाते हैं। तुमने भी बात करनी है? हाँ जी, अच्छा खाते पीते हैं, ज्वाइंट फैमिली है जी। आप मुझे बताएं, आप बारिश का मौसम जो है वो किस तरह से एंजॉय करती हैं? बाहर जब निकलती हैं, बाहर निकलती हैं तो क्या खाती पीती? चिक्कर होता है पहले, बहुत ही जगह गंद होता है। अगर तो बारिश पड़ भी जाए ना, खड़ा होने की जगह नहीं होती, हम छत पे चले जाते हैं, इन्वायरमेंट उधर करते हैं छत पे हमारी ना। छत पे ही बाहर नहीं निकलते आप? नहीं, छत पे हमारा हाउस बना हुआ है, उधर ही खेलते रहते। ठीक है, थैंक यू सर। आपका नाम? मेरा नाम चांद खान। चांद खान, क्या सोच के आपके अम्मा अब्बा ने जो है आपका नाम ये रखा था? मुझे नहीं पता, रख दिया था। कभी बताया नहीं उन्होंने? नहीं। सच्ची नहीं? नहीं। कभी आपने पूछा भी नहीं? ना, मैं गायब बजाता था ना, इसलिए मेरा नाम उन्होंने चांद रख दिया। हाँ, ताकि जहाँ जाओ तुम्हारी लाइटें बाहर आए, है ना? लाइटें निकलती है तुम्हारे से? नहीं, लाइटें तो नहीं निकल नजर आती। वो कहते थे कि जब मैं गायब हो जाता था, वो ना मेरा आसान है ना, इसलिए चांद को याद कर लेते। चांद भूलता नहीं ना, इसलिए। मायने तो ज्यादातर प्यार से बोलते हो ना बेटों को चांद, है ना? बिल्कुल।
सर आप मुझे बताएं कि वो क्या चीज़ है जो जितनी खाली होगी उतनी ज़्यादा आवाज़ करेगी? ये मुझे नहीं पता इसका, सोच लो थोड़ा सा। नहीं पता, सोच लो। नहीं पता, नहीं, नहीं सवाल चेंज करूं? कर लो। चलिए आप मुझे बताएं, ये बहुत सुनी है हमने बचपन में पहेली ना, ठीक है, इसका जवाब दे देना प्लीज। तो मेरा सवाल है, हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में 2 शाला औरतें खड़ी थी। सिटा, ये कहाँ से पिक किया आपने? ये ये याद थी आपको? हाँ ये आता है मुझे, मैंने पहले देखा था ये वाला सवाल कहाँ देखा था? इंटरव्यू में। अच्छा, इंटरव्यू में देखा हुआ था, मतलब मैंने आसान सवाल कर लिया आपसे। चलो आप मुझे ये बताओ कि आप ऐसे मौसम में, मतलब बहुत ही अच्छे मौसम में किस तरह से एंजॉय करते हैं? ये बड़ा, ये भी मौसम बना हुआ है, हवा बड़ी उधरती हवा है जो है, ये गर्मी बहुत है इधर, आज मौसम बड़ा ये भी खुश के बाद। यही पूछ रही हूँ कि आप ऐसे मौसम में कहाँ पे जाते हैं, कैसे किस तरह से जो है एंजॉय करते हैं? पार्क में जाके, पार्क में जाके, पार्क में जाके, पार्क में जाके क्या करते हैं? वैसे उधर टाइम पास करते हैं, एंजॉय करते हैं। आप कुछ नहीं करते, तुम वेले ही रहते हो? मैं वेला ही हूँ। कोई ऐसा टैलेंट जो दिखाना चाहो? नहीं, टैलेंट नहीं है मेरे पास, यहाँ से भी खाली हो, खत्म। वैसे भी वेले हो, बिल्कुल वेला। कोई काम धंधा नहीं है तुम्हें? नहीं, करना भी नहीं है? नहीं, तो चांद नाम की हो बस? बिल्कुल शर्म तो नहीं आ रही? नहीं, शर्म नहीं आती, माँ बाप ने नाम रखा है तो वो खिला भी तो रहे हैं जब बहुत तक। सही है, तो माँ बाप के सहारे पे ही रहना है क्या? बिल्कुल कभी खुद नहीं सोचा कि भाई मैं कमा के खिलाऊं ना, मैं बेटा हूँ? नहीं, वो अभी जितनी देर है वो तो खिला रहे हैं, बाद में देखी जाएगी। बहुत सही है, कितनी गलत सोच रखी है बस तुम्हें। नहीं, गलत सोच नहीं रखी मैंने, बस मैं इस तरह सोचता हूँ। नहीं, माँ बाप का कर्ज तो चुकाना चाहिए ना, थोड़ा बहुत कोशिश तो करनी चाहिए। वैसे हम लोग चुका तो नहीं सकते, लेकिन थोड़ी बहुत कोशिश तो हमें करनी चाहिए ना, उनकी जिम्मेदारी हमें संभालनी चाहिए। अभी वो हमारी जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। हाँ, सही है, थैंक यू। सर आपका नाम? एहसन शहबाज। एहसन शहबाज, क्या करते हैं? मैं स्टूडेंट हूँ। क्या पढ़ते हैं? मैं BBIS, बैचलर ऑफ बिजनेस इंफॉर्मेशन सिस्टम। सही है, सही है, सही है। क्या करेंगे ये पढ़ के? फिलहाल तो साथ साथ पापा के बिजनेस देख रहा हूँ, दोनों काम स्टडी। क्या बिजनेस करते हैं पापा? पापा का जनरल स्टोर है। जनरल स्टोर, अच्छी बात है। अब्बा का हाथ बटाना भी चाहिए, जी जी बिल्कुल। है ना? हाँ जी, पहले भी करते हो या नहीं करते उनके साथ काम? पहले भी करता रहा हूँ। आगे भी वही करना है? जी, अभी खुद का नहीं सोचा कि भाई मैं कोई और काम करूँ, मैं अब्बा वाला काम नहीं करना? मैं लाहौर बेसिकली इसलिए आया हूँ, मैं साहिवाल से बिलोंग करता हूँ, लेकिन मैं लाहौर आया हूँ सामान लेने, नया बिजनेस अपना साथ स्टार्ट करना चाह रहा हूँ। क्या स्टार्ट करेंगे आप? अभी फ़ोन मार्केट में आया हूँ, मोबाइल्स का ही है, माइंड के मोबाइल का काम शुरू करें, उसी के लिए मैं यहाँ पर देखने आया हूँ कि किस हिसाब से मिलता है सामान वगैरह। चलिए, अब आपने मेरी एक पहेली का जवाब देना, ठीक है? हमने बचपन में बहुत ज़्यादा सुनी हुई है पहेली, जवाब दे देंगे ना? ट्राई करते हैं। चले, मेरी पहेली है, हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में 2 शाला औरतें खड़ी थी। नहीं, ये मैंने नहीं सुनी हुई। बहुत सुनी हुई है बचपन में। नहीं, मुझे नहीं आइडिया, कोई इजी पहेली। कहती हूँ हमारे जैन जी से भी पूछ लोगे ना, वो भी कहेंगे हाँ हमने सुनी हुई है। लेकिन मैंने नहीं सुनी। चलो थोड़ा फोकस कर लो इस पे, नहीं सुनी तो थोड़ा दिमाग पे जोर डाल लो और जवाब दे दो। दोबारा बोलना। हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में 2 शाला औरतें खड़ी थी। नहीं, नो आइडिया। सवाल चेंज करूँ? जी कर लें। वो क्या है जो जितना खाली होगा उतनी ज़्यादा आवाज़ करते हैं? बर्तन। ये कहाँ से दिमाग लगाया? इसका तो पता ही है, खाली बर्तन ही आवाज से। सही है, थैंक यू। वेलकम। सर आपका नाम? मोहम्मद इमरान। मोहम्मद इमरान, क्या करते हैं आप? मैं प्रॉपर्टी का काम करता हूँ। प्रॉपर्टी काम करते हैं, तो मैं आपसे एक सवाल करूंगी, आपने मुझे उसका जवाब देना। आप दे देंगे मुझे जवाब उसका? इंशाल्लाह। पक्का? सवाल हमने बचपन में काफ़ी सुना हुआ है। कोई बात नहीं, जवाब। ठीक है, आप मुझे बताएं, हरी थी मन भरी थी, हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में 2 शाला औरतें खड़ी थी। हरी भरी तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अब मुझे कोई पहेली है ये, पहेली का जवाब देना, और ये पहेली हमने बचपन में बहुत ज़्यादा बार सुनी हुई है। अभी मुझे कोई आ नहीं रहा मेरे को ज़हन में ये।
आपको मैंने पहले इसलिए बोला था कि आप मुझे थोड़ा बता दीजिएगा कैसे। नहीं, बता के थोड़ी सवाल के जवाब होता है, ये तो IQ के सवाल इस तरह से ही होते हैं। सवाल रिपीट करूं? हरी थी, नहीं मैं पहले इसका तो जवाब सोच ले। हरी थी मन भरी थी, राजा जी के बाग में 2 शाला और एक हरी थी। सॉरी, ये इसका मुझे कोई नहीं आया माइंड। चले आप मुझे ये बता दें कि ऐसी क्या चीज़ है जो जितनी खाली हो उतनी ज़्यादा आवाज़ करती है? जितनी खाली हो उतनी ही ज़्यादा आवाज़ करती है। दोनों के आंसर बहुत इजी है। फिर आपको ही बताने पड़ेंगे। मैं बताने होते मैं सवाल करती मुझे अगर आते होते तो पहले जवाब दे देना था। तो देना दो ना, थोड़ा सोच लो। सॉरी, नहीं नो। यार प्रॉपर्टी आप सेल करते हैं और आप यहाँ पे दिमाग चलाने दे, वो कैसे कर लेते हैं? वो तो बस काम है ना, वो सीखा हुआ है ना। तो कैसे? इसमें भी थोड़ा सा सोच लें कि नहीं? नहीं सॉरी, इसका नहीं कोई समझ आ रहा। दोनों को ही आंसर नहीं आता? नो। कोई टैलेंट, कोई सिंगिंग, कोई शेर आता हो? फिलहाल तो अभी कुछ नहीं आ रहा। मौसम अच्छा है, बस यही मुझे पता है। चलिए आप ये बता दें कि आप इस तरह के मौसम में, ये अच्छा मौसम है तो इसमें आप इंजॉय किस तरह से करते हैं? एंजॉय तो हम ऐसे करते हैं, बारिश हो रही हो और मैंगो का सीज़न जा रहा है, मैंगो खाएंगे बहुत। कौन सा आम जो है वो आप शौक से खाते हैं? ये चौंसा आम, सफ़ेद चौंसा। चौन। आप बारिश का मौसम एंजॉय किस तरह से करते हैं? इसमें क्या खाते पीते हैं? फैमिली के साथ जाते हैं या दोस्तों के साथ निकलना पसंद करते हैं? ज़्यादा दोस्तों के साथ ही पसंद करते हैं बाहर निकलना। और बारिश आपको कितनी पसंद है? बहुत ज़्यादा, कितनी ज़्यादा? बहुत ज़्यादा मज़ा आता है बारिश मौसम में। अल्लाह ताला की रहमत होती है बारिश, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए बारिश। ठीक है सर, थैंक यू।